आते हैं अपने नेक्स्ट स्टेप की तरफ, जो कि है परकशन। तो परकशन की थायराइड एग्जामिनेशन में क्या इंपॉर्टेंस है, कभी कभी क्या होता है कि जो थायराइड है वो क्या करता है कि इट एक्सटेंड बिहाइंड द मेनोब्रिव स्टर्नाई, मतलब उसका रेट्रोस्टर्नल एक्सटेंड हो जाता है। मतलब क्या होता है कि अगर हमें पोस्टीरियर बॉर्डर नहीं मिल रहा तो इसका मतलब इंफीरियर बॉर्डर नहीं मिल रहा तो इसका मतलब क्या है कि उसका इंफीरियर बॉर्डर कहाँ होगा, वो रेट्रोस्टर्नल जा चुका है। ठीक है, तो उसको हम क्या करते हैं कि हम क्या करेंगे कि मेनोब्रिव स्टर्नाई के ऊपर परकशन करेंगे। तो नॉर्मली मेनोब्रिव स्टर्नाई के पीछे एयरवे है तो वहां पे हमें रेजोनेंट साउंड आएगी, लेकिन अगर वहां पे एक सॉलिड चीज मतलब लिम्फ क्या थायराइड एक्सटेंड कर चुका है तो उस वक्त हमें डल साउंड आएगी। ठीक है, तो सिंपल क्या है कि मेनोब्रिव स्टर्नाई है, उसके ऊपर आप वही जिस तरह मैंने एक प्रोटोकॉल है परकशन का। ठीक है, क्या करेंगे, मिडिल फेलेंस के ऊपर 2 दफा आप टैप कर लें। ठीक है, इस तरह। ठीक है, तो आपको क्योंकि इसके पीछे एयरवे है इसलिए आपको डल साउंड आएगी। ठीक है, अगर आपको डल साउंड आ रही है इसका मतलब क्या है कि पीछे एयरवे है, पीछे कोई सॉलिड चीज मतलब थायराइड नहीं है। ठीक है, तो थायराइड हैज नो रेट्रोस्टर्नल एक्सटेंड और आपको पीछे ही उसका इंफीरियर बॉर्डर मिल जाएगा। फिर आती है ऑस्कल्टेशन। ऑस्कल्टेशन में क्या है, ऑस्कल्टेशन हम करते हैं फॉर द ब्रूई। क्या ब्रूई क्या होती है, ऑब्स्ट्रक्शन होता है। जब ऑब्स्ट्रक्शन होती है आर्टरी की तो शां शां की आवाज आती है जब हम उसको सुनते हैं बेल ऑफ स्टेथोस्कोप से। तो क्या होगा कि अगर थायराइड स्वेलिंग काफी लार्ज है वो इंट्रैप कर लेगी कैरोटिड वेसल को। जब कैरोटिड वेसल इंट्रैप होगी तो जब ऑब्स्ट्रक्टेड वेसल से ब्लड तेजी से पास करेगा तो क्या होगा, शां शां की आवाज आएगी। तो इसको हम पैल्पेट करते हैं, ऑस्कल्टेट करते हैं विद द पेल। ठीक है, तो इससे हमें पेल से कोई भी ब्रूई नहीं मिली। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट, हमने एग्जामिनेशन जब खत्म करना है उससे पहले जरूरी है कि हम लिम्फ नोड एग्जामिनेशन करें। तो लिम्फ नोड जो इस एरिया में होते हैं हमने उनका एग्जामिनेशन करना है। मेनली तो जो थायराइड है वो ड्रेन होता है बाय दी सुपीरियर मतलब सर्वाइकल लिम्फ नोड से, लेकिन मैं एक दफा सारे लिम्फ नोड्स कर देता हूँ ताकि जो अगर बाकी एग्जामिनेशन में भी लिम्फ नोड एग्जामिनेशन होगी तो आपको मदद मिल सके। तो सबसे पहले क्या करना है, फिंगर से, फिंगर के जो पल्प है इनसे हमने, इनकी मूवमेंट से हमने करना होता है ऑस्कल्टेट, तो ऑस्कल्टेट पैल्पेट। तो मैं करें सबसे पहले जो सब मेंटल लिम्फ नोड है उसको पैल्पेट करेंगे। ठीक है, इसके बाद ये 3 फिंगर से हमने सब मैंडिबुलर लिम्फ नोड्स को पैल्पेट करते हैं। अब कहीं पे कहा जाता है कि हम दोनों जो ग्रुप है मतलब लेफ्ट एंड राइट उनको एक साथ पैल्पेट करते हैं, लेकिन अगर देखा जाए तो अगर आप दोनों को एक साथ पैल्पेट कर रहे हैं तो आप एब्नॉर्मैलिटी को परसीव नहीं कर पाएंगे ठीक से। तो ज्यादा बेटर यही है कि आप पहले एक साइड ही कर लें फिर दूसरी साइड ही कर लें। ठीक है, तो पहले एक साइड के सब मैंडिबुलर लिम्फ नोड फिर दूसरी साइड के सब मैंडिबुलर लिम्फ नोड। ठीक है, इस तरह फिर हमें पीछे आएंगे। ठीक है, इसी तरह सब मैंडिबुलर लिम्फ नोड फिर प्री ऑरिकुलर लिम्फ नोड। ठीक है, अब मैं मतलब आपने पेशेंट का मुंह सामने है लेकिन मैं सिर्फ आपको दिखाने के लिए इसमें मतलब थोड़ा सा मुंह टिल्ट कर रहा हूँ। तो प्री ऑरिकुलर लिम्फ नोड्स, ठीक है, पोस्ट ऑरिकुलर लिम्फ नोड्स और यही फिंगर को आपने पीछे लेके जाके ऑक्सीपिटल लिम्फ नोड्स पे पैल्पेट कर लेने हैं। ठीक है, फिर इस तरह आपने ये वाली लाइन बना ली है ऐसे। इसके बाद आपने आ देना है सुपीरियर इंफीरियर, सुपीरियर मिडिल एंड इंफीरियर सर्वाइकल लिम्फ नोड मतलब एंटीरियर सर्वाइकल चेन। तो क्या करेंगे, पेशेंट का जो है हेड थोड़ा टिल्ट करवाएंगे ताकि स्टेनोक्लेडोमास्टॉइड जो है वो रिलैक्स हो जाए। फिर ये एंटीरियर कर लिए, सुपीरियर कर लिए, ये फिर हमने कर लिए मिडल और फिर इंफीरियर। फिर यहाँ से भी सुपीरियर मिडल एंड इंफीरियर ग्रुप ऑफ सर्वाइकल लिम्फ नोड्स ऑफ द एंटीरियर चेन। ठीक है, इसके बाद क्या करना है आपने, पहले ऐसे फिर ऐसे गए फिर अब आपने ऐसे आना है। ठीक है, तो आपने क्या करना है सुपीरियर सर्वाइकल, ठीक है, सुप्रा सुप्रा क्लैविकुलर लिम्फ नोड्स। ठीक है, सुप्रा क्लैविकुलर लिम्फ नोड्स और पोस्टीरियर सर्वाइकल लिम्फ नोड्स पैल्पेट कर लेने द पोस्टीरियर ट्रायंगल ऑफ द नेक। ठीक है, दोबारा सबमेंटल, ठीक है, आप देखें ये जी बनेगा, सबमेंटल, सबमैंडिबुलर, प्री ऑरिकुलर, पोस्ट ऑरिकुलर, ऑक्सीपिटल, ठीक है, एंटीरियर सर्वाइकल चेन, सुप्रा क्लैविकुलर। ठीक है, ये सुप्रा क्लैविकुलर है, पेशेंट को कहते हैं थोड़ा कंधे उचकाएं। ठीक है, और आपने सुप्रा क्लैविकुलर लिम्फ नोड पैल्पेट करने हैं, फिर पोस्टीरियर सर्वाइकल लिम्फ नोड पैल्पेट करने हैं, और इसके अलावा यहाँ पे प्री ट्रेकियल एंड पैराट्रेकियल लिम्फ नोड पैल्पेट करने हैं। ठीक है, तो इस तरह ये था एग्जामिनेशन ऑफ द रीजनल लिम्फ नोड्स।
ठीक है, ठीक है। अब है हमारा लास्ट स्टेप ऑफ द एग्जामिनेशन, दैट इज जनरल फिजिकल एग्जामिनेशन रिलेटेड टू द थायराइड ग्लैंड। तो इसमें हमने स्टार्ट करना है फ्रॉम द हैंड। वही जो एक जनरल फिजिकल एग्जामिनेशन का एक प्रोटोकॉल होता है, उसी तरह कि आपने ऐसे ऊपर जाना होता है और फिर नीचे आना होता है, ठीक है। तो सबसे पहले हम ऐसे स्टार्ट करेंगे। तो उससे हम जिसका सलाम नहीं देते, आप उसका सलाम लेना है और देखना है कि उसके हाथ में मतलब उसका टेम्परेचर, एक अंदाजा लगाना है कि उसका टेम्परेचर कितना है। इसके अलावा उसके जो हाथ हैं वो ठंडे हैं या गर्म है, ठीक है। मतलब हाइपरथायरॉयडिज्म में गर्म हो जाते हैं और हाइपो में ठंडे हो जाते हैं। और फिर आपने देखना है कि उसकी स्वेटिंग, ठीक है, इस तरह करके आपने स्वेटिंग चेक कर लेनी है। खुश्की मतलब कितने खुश्क हैं, कोल्ड हैं, और स्वेटिंग चेक कर लेनी है इस तरह, ठीक है। तो ये आपने चेक कर लिया 2-3 चीज़ें। इसके बाद आपने उससे कहना है कि हाथ सामने करें, ऐसे हाथ सामने करके ऐसे खोल लें, ठीक है। फिर आपने क्या करना है, नीचे आके फाइन ट्रेमर्स देखने हैं, ठीक है, ठीक है। फाइन ट्रेमर्स की होते हैं कि जब हाइपरथायरॉयडिज्म होता है तो वो थायराइड ग्लैंड जो है ना बीटा 2 रिसेप्टर्स को एक्टिवेट करता है। बीटा 2 रिसेप्टर्स इन द स्पिंडल फाइबर्स ऑफ मसल्स, ठीक है। जब वो एक्टिवेट होते हैं तो दे लीड्स टू ट्रेमर्स, ठीक है। तो ऐसे पेशेंट करते हैं तो उसको ट्रेमर्स आते हैं, ठीक है। इस तरह ये हमें ट्रेमर देखनी है, फाइन ट्रेमर्स। इसके बाद हमने पल्स लेनी है। तो हम 15 सेकंड के लिए पल्स लेंगे, ठीक है। 15 सेकंड के लिए पल्स लेंगे, ठीक है। इस तरह 15 सेकंड पल्स लेने के बाद उसको 4 से मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। तो हाइपर में पल्स रेट जो है हमें इंक्रीज कर देगा और हाइपर में पल्स रेट का मतलब मोस्टली कम हो सकता है, ठीक है। हाइपर में ज़्यादा होगा। इसके बाद हम आते हैं आई पे। तो आई के साइंस रिलेटेड टू हाइपरथायरॉयडिज्म वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। तो अब हम वो करते हैं। अब इसमें क्या होता है कि नंबर 1 तो आईलिड जो है वो रिट्रैक्टेड होता है, जिसको हम आईलिड जो है ना वो रिट्रैक्टेड होता है, जिसको हम डेलरिम्पल्स साइन भी कहते हैं, ठीक है। जो साइंस के नाम है ये आपने एक बार कंफर्म भी करने हैं, ठीक है। तो डेलरिम्पल्स साइन होता है। तो इसमें क्या होता है कि आईलिड जो है अपर आईलिड वो रिट्रैक्टेड होता है, क्योंकि अपर आईलिड जो है लिवेटर पैल्पेब्रा सुपीरियोरस, ठीक है। इसने आईलिड को ऊपर करना है और इसका एक पार्ट होता है मुलर मसल विच इज सप्लाइड बाय सिंपैथेटिक चेन, ठीक है। अब सिंपैथेटिक एक्टिविटी इंक्रीज हो जाती है हाइपरथायरॉयडिज्म में, तो वो आईलिड को रिट्रैक्ट कर देगा। जब आईलिड रिट्रैक्ट होगी तो अगर आप यहाँ देखें नॉर्मली जो है आई ऐसे नजर आती है, ठीक है। कि आई जो अपर पार्ट ऑफ कॉर्निया है वो आईलिड के नीचे मतलब कवर होता है यहाँ पे, ठीक है। लेकिन जब आईलिड जो है वो रिट्रैक्ट कर जाएगी तो आपको आई कैसे नजर आएगी, सेंटर में, ठीक है। तो अपर स्क्लेरा विल बी विजिबल। तो यह है डेलरिम्पल्स साइन। इसके बाद जो है जो इसमें क्या होता है, इसके अलावा जो है आपने उसमें पेशेंट में एक्सोथैल्मोस के साइंस देखने हैं, ठीक है। वो कैसे होता है कि आपने एक पेशेंट के पीछे जाना है और उसका मतलब जो सर पकड़ के ऐसे आपने उसके सुपीरियर सिलरी सुप्रा ऑर्बिटल मार्जिन को देखना है, ठीक है। जो ये मतलब ये मार्जिन है, ठीक है। इन मार्जिन को देखेंगे आप, ठीक है। अगर आपको इन मार्जिन से बाहर आईलिड आई बॉल नजर आता है तो इसका मतलब क्या है कि आई बॉल जो है वो सामने की तरफ प्रोट्रूडेड है, ठीक है। और अगर नहीं नजर आ रहा तो वो नॉर्मल है। फिर सेकेंडली आपने क्या करना है, पेशेंट को इस साइड पे जाके देखना है कि वहां से तो कोई मतलब आईलिड आई बॉल की प्रोट्रूजन तो नहीं है एक्सोथैल्मोस पे। इसके अलावा क्या करना है, स्टेरवेज साइन होता है। उसमें क्या होता है कि जो पेशेंट के जो गेज है वो काफी स्टेरिंग गेज होता है। स्टेरवेज साइन होता है जिसमें पेशेंट की जो गेज है वो काफी स्टेरिंग होता है। पेशेंट मतलब काफी इनफ्रीक्वेंट उसकी ब्लिंकिंग होती है, क्योंकि एक्सोथैल्मोस हो जाता है तो वो ब्लिंकिंग काफी कम हो जाती है, क्योंकि आईलिड जो है वो रिट्रैक्ट हो चुका है और आईलिड ज्यादातर ऊपर रहता है क्योंकि सिंपैथेटिक एक्टिविटी इंक्रीज हो चुकी है। तो इस तरह इनफ्रीक्वेंट ब्लिंकिंग होती है और स्टेरिंग गेज होते हैं। इसके अलावा क्या होगा, लिड लैग होगा। लिड लैग को आपने कैसे चेक करना है कि आपने अपने फिंगर से ना पेशेंट को कहना अपना सर हिलाए बगैर मेरी उंगली को देखना है, ठीक है। आपने सर हिलाए बगैर मेरी उंगली को देखना है। अब इसमें क्या होता है कि नॉर्मली व्हाट हैपेंस दैट द जो अपर आईलिड जैसे जैसे हमारा कॉर्निया नीचे मूव करता है, जस्ट इमेजिन दिस इज द कॉर्निया एंड दिस इज द आईलिड। एज अवर कॉर्निया मूव्स डाउनवर्ड द अपर आईलिड आल्सो फॉलोज द कॉर्निया। लेकिन जब सिंपैथेटिक एक्टिविटी इंक्रीज हो जाएगी और सुपीरियर लिवेटर पैल्पेब्रस सुपीरियरस का फंक्शन जब वो इंक्रीज हो चुका है तो आईलिड को नीचे आने में टाइम लगेगा, जिसकी वजह से नाम से बचा रहा है कि द अपर आईलिड लैग्स बिहाइंड द कॉर्निया। मतलब क्या होगा, पहले ऐसे हो रहा था, अब क्या होगा, ये पहले नीचे आ जाएगा और ये बाद में नीचे आएगा, ठीक है।
इसके अलावा लिड रिट्रैक्शन है जिसमें हमने बताया कि डायरिपल साइन कहते हैं। इसके अलावा लिड लैग बता दिया आपको। इसके अलावा साइन ऑफ एक्सोथैलेमस बता दिया आपको। इसके अलावा स्टेलवेज साइन बता दिया जिसमें कि पेशेंट की जो स्टेरिंग गेज होता है और इनफ्रीक्वेंट ब्लिंकिंग होती है। इसके अलावा आप कीमोसिस होता है पेशेंट को। कीमोसिस क्यों होता है कि जब आई बॉल जो है वो देर तक खुली रहती है, मतलब इनफ्रीक्वेंट ब्लिंकिंग है, जिस वजह से कॉर्नियल एडीमा हो जाता है, ठीक है, जिसको हम कीमोसिस कहते हैं। इसके अलावा कैराटाइटिस के चांसेस भी इंक्रीज हो जाते हैं क्योंकि कॉर्निया जो है वो देर तक इन्वायरमेंट से एक्सपोज रहता है। तो इसके बाद आपने कहा है आपने पेशेंट के मतलब फुट पे आना है, ठीक है। फुट पे क्या देखना है, थायराइड स्टिमुलेटिंग इम्यूनोग्लोबुलिन्स बनती है जो कि प्री ट्रिपियल जो फैट है उस पर जाके एक्ट करती हैं, उसकी इन्फ्लेमेशन करवाती है और स्वेलिंग होती है, तो प्री ट्रिपियल एडीमा होता है। तो आपने फिंगर से वो चेक करना है, मिक्स्ड एडीमा चेक करना है, और एंड पे आपने एंकल रिफ्लेक्स चेक करना है। तो एंकल रिफ्लेक्स जब हम CNS पढ़ेंगे उसमें आपको बताऊंगा कि एंकल रिफ्लेक्स चेक कैसे करते हैं। उसकी इस केस में सिग्निफिकेंस क्या है कि हाइपोथायरॉयडिज्म में एंकल रिफ्लेक्स जो है वो डिलेड हो जाता है। तो इस तरह ये थे आई के टेस्ट जिसमें हमने क्या क्या पढ़ लिया। एक हमने पढ़ लिया कि सबसे पहले हमने जस्ट एक बार रिवाइज कर लेते हैं जनरल फिजिकल एग्जामिनेशन। तो जिसमें हमने सबसे पहले हाथ में चेक की हमने कि उसमें स्वेटिंग कितनी है, वो कितना खुश्क है, उसका टेम्परेचर क्या है। फिर हमने पल्स रेट चेक कर लिया। इसके अलावा हम जैसे ऊपर आई जा रहे हैं, ठीक है, आई पे आ गए। आई में हमने क्या क्या चेक किया, डायरिपल साइन, लिड रिट्रैक्टेड है, लिड लैग है, ठीक है, एक्सोथैलेमस है। एक्सोथैलेमस में आप एक और टेस्ट ऐड कर लें, जॉफ्रेस टेस्ट। जॉफ्रेस टेस्ट कैसे होता है, आपने पेशेंट के सर पे हाथ रखना है और उससे कहना है ऊपर देखिए, ठीक है। आप अपने बिल्कुल ऊपर जो दीवार है, सर के ऊपर दीवार है, उसको देखें। अब यहाँ पे अगर आप देखें तो ये रिंकलिंग होती है। अगर पेशेंट का आई बॉल जो है वो बाहर की तरफ प्रोट्रूडेड होगा तो वो आराम से ऊपर ऐसे देख लेगा। लेकिन अगर नॉर्मल आई है तो नॉर्मल आई में क्या होता है कि पेशेंट को ऊपर देखने के लिए क्या करना पड़ेगा, ऐसे करना पड़ेगा, तो ऊपर रिंकलिंग होगी। तो ये थे। इसके अलावा स्टेलवेज साइन है जिसमें है स्टेरिंग गेज। इसके अलावा कीमोसिस ऑफ द आई है, और मतलब ये है आई के टेस्ट जिसको हम ऑप्थेल्मिक थायराइडल ऑप्थेल्मोपैथी कहते हैं। और एंड पे आप जब मतलब नीचे आएंगे तो यहाँ पे आप मतलब चेस्ट भी सुन लें, ठीक है। हाइपरथायराइडिज्म में टेकिकार्डिया होगा। फिर आप नीचे आएंगे तो मिक्स्ड एडीमा होगा, उसको आपने मतलब चेक करना है जिस तरह एडीमा चेक करते हैं, ठीक है। और एंड पे जो है एंकल रिफ्लेक्स चेक करना है। फॉर हाइपोथायराइडिज्म में क्या होगा, एंकल रिफ्लेक्स इज डिलेड। तो यहाँ पे हमारा एग्जामिनेशन कंप्लीट होता है। सबसे पहले हमने इंस्पेक्शन कर ली। हमने इंस्पेक्शन में बताया कि swelling that moves on deglutition, its size is almost equal to the lemon present in the front of the neck, its shape is round, and the skin on examination of skin, my findings are there is no redness, pigmentation, scar marks, stria, bruise. Pemberton sign is negative. On palpation, the temperature of the swelling is normal and equal to the surrounding. There is no tenderness over the swelling. Posterior border of the swelling is sharp, nodules, it is mononodular. Kosher sign is negative. Kosher sign is negative as there is no stridor. Belly sign is negative as the carotid pulse is palpable. Trachea is central in position. On percussion over the manubrium sternum, there is resonant sound. On auscultation, there is no bruit. On lymph node examination, all the lymph nodes are non-tender, non-palpable. And on general physical examination, my positive findings are. तो जनरल फिजिकल एग्जामिनेशन में आपने सिर्फ पॉजिटिव फाइंडिंग्स देनी है, ठीक है। तो जिसमें मैंने आपको एक बार रिवाइज भी कर दिया कि आपको फाइंडिंग्स क्या क्या देखनी है। ऑक्यूलर फाइंडिंग्स वेरी इंपॉर्टेंट, वो अलग से भी एग्जामिनेशन में करवा लिया जाता है। तो उसमें एक बार मैं आखिरी बार रिपीट कर रहा हूँ। लिड रिट्रैक्शन जिसको मैं डायरिपल साइन कहते हैं, लिड लैग होगा जिसमें जो है लिवेटर का फंक्शन इंक्रीज कर चुका है और अपर सक्लेरा जो है वो विजिबल है। और जो अपर आईलिड है वो क्या कर रहा है, इट लैग्स बिहाइंड द कॉर्निया, ठीक है। कॉर्निया पहले मूव, आईलिड बाद में मूव, यह है लिड लैग। फिर है डायरिपल साइन जो लिड रिट्रैक्शन ही है, ठीक है, उसका दूसरा नाम। फिर है स्टेलवेज साइन जिसमें स्टेरिंग गेज ऑफ आई है और इनफ्रीक्वेंट ब्लिंकिंग है। इसके अलावा जॉफ्रे साइन है। जॉफ्रे साइन क्या है, जिसमें हम पेशेंट से कहते हैं ऊपर देखिए अपना सर हिलाए बगैर, तो उसमें रिंकलिंग होगी। इसके अलावा कीमोसिस होगा। और एक्सोथैलेमस के टेस्ट आपने कर लेना है, उसके साइड से देखने हैं
कि आई बॉल जो है वो प्रोट्रूडेड है और उसके ऊपर से जाके सुप्रासिलियरी मार्जिन जो है उनको देखना है कि सुप्राऑर्बिटल मार्जिन सुप्रासिलियरी मार्जिन है, ठीक है, उनको देखना है कि उधर से आपको आई बॉल नज़र तो नहीं आ रहा। तो यहाँ पे एग्जामिनेशन कंप्लीट होता है। एंड पे आपने ख़त्म करना है एग्जामिनेशन बाय सेइंग थैंक्स टू द, मतलब आपके ताउन का बहुत शुक्रिया, ये अपने पेशेंट को कहना है और अपना एग्जामिनेशन कंप्लीट करना है। आपके ताउन का बहुत शुक्रिया। वेलकम।